हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं budgies से आपको खुशामदीद कहते हैं। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक सैड न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ और वो सैड न्यूज़ व्यूअर ये है कि आज हमारा एक ब्रीडर मेल मर चुका है। तो व्यूअर्स, मैं आपको दिखाऊँ तो व्यूअर्स, यही वो मेल है जो आज मर चुका है। बिल्कुल फेट फॉट था, पता नहीं कि किस वजह से ये मर चुका है। बस इसमें अल्लाह की रज़ा होगी और बाकी कॉलोनी को अल्लाह बचाए। तो व्यूअर्स, अक्सर जिनके साथ इस तरह रेडाइज़ है, तो व्यूअर्स वीडियो का मकसद आपके साथ शेयर करने का यह है कि जिनके साथ इस तरह रेडाइज बजीज है, यानी इस तरह की कॉलोनी है, उसको पता होगा कि इनके ब्लड लाइन थोड़ा कमज़ोर है कंपेयर टू अदर बर्ड्स, और फिर उनके बजीज की में भी जो ब्लैक आइज़ है उनका जो ब्लड लाइन है वो थोड़ा मजबूत होता है रेडाइज के मुकाबले में। तो आपने एहतियात इंतहाई ज़्यादा करना है इनका, क्योंकि व्यूअर्स अगर आपने इनको खुराक में या पानी में किसी चीज़ में भी कोई बेहतियाती आपसे हो गई तो इस तरह आपसे साथ इस तरह हादसा हो सकता है। क्योंकि व्यूअर्स ये जो मर चुका है ये मुकम्मल फेट था। अब इनका मरने के जो मैं समझता हूँ कि वजह है वो ये है कि गलती से कल रात मुझसे उनके जो पानी थे, थोड़े से पानी थे बर्तन में, मैं समझ गया कि बस जो लाइट मैंने लगाया था उनके लिए, मैं समझ रहा था कि जब तक लाइट ऑन होगी तो ये पानी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन व्यूअर्स उसमें थोड़ा रह चुके थे और वो पानी सुबह आई थिंक इसने पिए और इसी वजह से मैं समझता हूँ कि ये मर चुका है। तो आप व्यूअर्स ने लाजमी एहतियात करना है इस बात का कि आपने रात के वक्त पानी ज़रूर हटाना है। ये अक्सर मैं बार बार अपनी वीडियो में यही कहता हूँ, बस मुझसे गलती हो गई इस बात की कि मैंने बेहतियाती हुई मुझसे, तो मैंने छोड़ दिए और इस वजह से हमारा ये मेल ब्रीडर इस दुनिया से चला गया और इनके चेक्स भी हैं वो भी रह गए। बहरहाल वीडियो का मकसद यह है व्यूअर्स कि आपने इस तरह गलती नहीं करना जिस तरह मुझसे हो गया है। तो व्यूअर्स, आई थिंक कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो काइंडली सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।